देखिए, जब कोई ट्रेन किसी हैवी ऑब्जेक्ट या ब्रोकन रेल ट्रैक के ऊपर से गुजरती है तब ट्रेनों के कुछ पहिए पटरी से उतर जाते हैं और इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रेलवे रैंप का यूज करती है। लेकिन जब पूरा वैगन ही पटरी से उतर जाता है तब रैंप भी यूज नहीं आता। फिर इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए रेलवे हाइड्रोलिक जैक का यूज करती है और पूरे वैगन को उठा के वापस ट्रैक पर लाती है। फिर ट्रेन वापस से यूजेबल हो जाता है।